राउंड 1। वीडियो में कुछ नहीं होगा गाइस, यही सोचकर आप एक नए क्रिएटर की वीडियो को स्किप कर देते हो ना, लेकिन कभी आपने सोचा है वो क्रिएटर कितने सपने सजा रहा होता है और राउंड 2। से कोई खुश हो रहा है ना तो कर दिया करो यार, वैसे भी सब्सक्राइबर लाइक ये ऐसे थोड़ी लगते हैं यार। राउंड 3। राउंड 4।